दार्जिलिंग जाए और मोमो ना खाए, ऐसा कभी हो सकता है भला? तो मैंने खाई है दार्जिलिंग में मोमोज़, वो भी मॉल रोड के स्टार्टिंग में ये आंटी मोमोज़ बेच रही थी। मुझे 6 पीस 70 to 80 रुपीज़ का पड़ा और मोमोज़ बहुत ही टेस्टी थे। मोमोज़ के अलावा वहाँ पे बहुत सारे स्ट्रीट फूड थे। आप ना इससे अगर दार्जिलिंग जाओ तो ज़रूर मोमोज़ ट्राई करो, स्पेशली मॉल रोड में तो ट्राई करो ही करो। चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना ना भूलो। स्टे ट्यून, स्टे पॉजिटिव। और दार्जिलिंग टूर के बारे में जानने के लिए स्टे ट्यून।